करना है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस मींस जब ये स्टेटमेंट्स बन जाती हैं उन्हें स्टडी कैसे करना है, दैट ऑलरेडी वी हैव डिस्कस्ड, राइट? नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स ऑफ अ कंपनी. 2013 एक्ट की अमेंडमेंट से पहले हमारा वही फॉर्मेट हुआ करता था बैलेंस शीट का जो एक सोल प्रोप्राइटर का होता था. इट हैपेंड ओनली इन 2013, दैट इज 7 इयर्स बैक और 8 इयर्स बैक व्हेन द न्यू चेंजेस हैव बीन ब्रॉट इन आवर कंपनी एक्ट. एंड एज पर दैट एक्ट यू हैव टू रिमेंबर दिस शेड्यूल 3. व्हेनेवर वी विल बी प्रिपेयरिंग बैलेंस शीट, वी विल बी प्रिपेयरिंग एज पर शेड्यूल 3. Whenever we will be preparing statement of P&L as per Schedule 3, though their preparation is not important from examination point of view because subjective aana nahi hai, aapko paper mein kya pucha jayega? In the new format of balance sheet as well as in the new format of statement of P&L, we have certain heads. Unhi heads ke under aapko particular expenses ki demarcation de rakhi hai. So he will be asking. He will be giving one item and he will be asking in the paper, write down its head, main head or its subhead. You need to identify, or he can put it in the form of matching. Right? As we will proceed in this chapter, you will come to know how many heads are there in the balance sheet and how many heads are there in statement of P&L. First half of the chapter, he has given to balance sheet. Second half of the chapter, he has given to statement of P&L. Right? But before that, we should know the meaning of statement. Financial statements hai kya? Basically, it is the final product of business. And it comprises, it is a set of balance sheet and statement of P&L. Plus notes to accounts are attached to it. So, jab aapne apne business ka final result janna hai, us result ko janne ke liye jo bhi statements aap prepare karte hain, un statements ko hum naam dete hain financial statement. Aapki book mein bhi फर्स्ट पेज फर्स्ट लाइन यही लिखी है. फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स द फाइनल प्रोडक्ट ऑफ अकाउंटिंग प्रोसेस. हु विल टेल मी द मीनिंग ऑफ अकाउंटिंग प्रोसेस? इट इज अ प्रोसेस ऑफ आइडेंटिफाइंग, रिकॉर्डिंग, क्लासिफाइंग, समराइजिंग, देन एनालाइजिंग एंड इंटरप्रेटिंग एंड आफ्टरवर्ड्स कम्युनिकेटिंग द बिजनेस रिजल्ट. दैट वॉज अकाउंटिंग प्रोसेस. और अकाउंटिंग प्रोसेस का फाइनल प्रोडक्ट क्या है? विच इज रिलेटेड विद एनालिसिस एंड interpretation, which we call financial statement. Financial statement hamesha saal ke end mein banti hai, at the end of an accounting period. And when I talk about the step of accounting cycle, वैसे तो last step kya hai? Communication. लेकिन उससे पहले second last step हमारा क्या आता है? Preparation of final accounts. जिसे हम plus one class में final accounts कहा करते थे, उसे इस class में हम financial statement कहेंगे. So it is a set of, क्या लिखा उसने? It is a set of balance sheet and statement of P&L, and that you are supposed to prepare as per the schedule. A schedule mein jo bhi hame format de rakha hai, that format you will be following. A schedule mein jo bhi usne contents and subcontents de rakhe hain, that you will be following. And while preparing the financial statements, you follow your accounting principles, you follow your accounting conventions, you follow your accounting policies. You need not to deny it, because from 2013 year onward, we are following international standards. International market में जैसे MNCs accounting books of accounts बनाती हैं, उसी तरह से हमारी Indian public limited companies भी बनाएंगे. That's why they brought a big change. कि पहले balance sheet की left hand side and right hand side हुआ करती थी, now the balance sheet is in vertical format. So we will be discussing its format, we will be discussing its content, जो हमारे syllabus का part है. So let me start with the first balance sheet. He says balance sheet is also named as position statement. Why position statement? Because hereby we come to know about the position of assets and liabilities on a particular period of time. एक साल के एक particular दिन आपके पास कितने assets और कितनी liabilities थी, उस position को judge करने के लिए ये statement बनाई जाती है. That's why it is also named as position statement. Last word लिखा है dark ink के साथ. और balance sheet का अपने आप में मतलब क्या है? A statement showing the assets and liabilities which a company possesses, right? So this is the meaning of balance sheet. Balance sheet ke baad when we turn the page, we have P&L account. But nowadays this P&L account is not named as P&L account. We call it statement of P&L. Account word nahi lagate. Theek hai, na hi hamari aaj ki companies trading account banati hai. Trading account was being prepared by a sole proprietor, whereby GP was the balancing figure. Yahan pe koi GP nahi aana. There is no demarcation between direct and indirect expenses. प्लस वन क्लास में ट्रेडिंग अकाउंट में सारे डायरेक्ट एक्सपेंसेस डालते थे और पीएनएल अकाउंट में सारे इनडायरेक्ट. वी आर नॉट रिलेटेड विद दैट डिमार्केशन नाउ.
in a single flow, in a vertical format, I will be preparing statement of P&L, right? How its format is to be prepared, how the items are to be presented in it, that we will proceed and we will learn in the coming pages. Then notes to accounts, bar bar bata chuki hu. Notes to accounts, kaun kaun se chapter mein use hua? Share capital mein bhi use hua, ratio analysis mein bhi kai baar detailed information usne di hoti thi. So what is the meaning of notes to accounts? These are being prepared after every financial statement like balance sheet and statement of P&L to give the detailed information of their items. किसी भी आइटम की डिटेल इंफॉर्मेशन देनी है तो उसके साथ हम क्या बनाते हैं नोट्स टू अकाउंट्स एंड इट इज कंपल्सरी टू बी प्रिपेयर्ड विद बैलेंस शीट एज वेल एज स्टेटमेंट ऑफ P&L. और उसके बाद जैसे एक सोल प्रोप्राइटर कैश बुक बनाता था टू नो द इनकमिंग एंड आउटगोइंग ऑफ द कैश सिमिलरली अ कंपनी विल बी प्रिपेयरिंग कैश फ्लो स्टेटमेंट एंड दैट इज ऑल्सो वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट टूल ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस आपको सेकंड चैप्टर में भी करवाया हाउ मेनी टूल्स वर देयर इन दैट चैप्टर Comparative statements, common size statements, ratio analysis, and cash flow statement. Four tools are there. So cash flow statement is one of the important financial statement in itself. ठीक है? Cash flow statement क्या record करेगी? Inflow and outflow of cash and cash equivalent during a particular period of time. This is a chapter of this book also, which we will be covering in our term two. यहाँ पे सिर्फ आपको इसका meaning पता होना चाहिए. Is cash flow statement a financial statement? Yes. With balance sheet, with statement of P&L and notes to accounts, we will also prepare cash flow statement. Now, come to the definitions. Mayer ki definition dekhi, how he defines it. What actually we are doing? What is the name of the chapter? Karthik, you need to be quiet. What is the name of the chapter? Financial statements, right? So under financial statements, we are going to define it now. Dekho ji kya likha isne? Financial statements are the summary of accounts. जैसे trial balance हमें summary के बारे में बताता था, उसी तरह से financial statements भी एक तरह की summary है. Of a business enterprise, जिसमें balance sheet shows assets, liabilities and capital. Capital comprises your equity share capital and preference share capital. Or as on a certain date and income statement. अब author के ऊपर depend करता है कि वो statement of P&L को statement of P&L ना कह के income statement कह देता है. बैलेंस शीट के साथ हम लोग एक और क्या बनाते हैं एज पर दिस ऑथर इनकम स्टेटमेंट विच शोज द रिजल्ट्स ऑफ द बिजनेस दैट इज इन द टर्म ऑफ प्रॉफिट और लॉस फॉर दैट पीरियड जिस पर्टिकुलर टाइम पीरियड को आप कंसिडर कर रहे हैं उसी टाइम पीरियड के दौरान आपके पास कितने एसेट्स और कितनी लाइबिलिटीज हैं आपको प्रॉफिट हो रहा है कि लॉस हो रहा है दैट सेट ऑफ बुक्स आर नेम्ड एज फाइनेंशियल स्टेटमेंट हाउ इजी इज द डेफिनेशन हाउ मेनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स वी प्रिपेयर और आर कंपनी प्रिपेयर फोर बेसिकली फोर One is balance sheet, another is statement of P&L, then notes to accounts, and the last one is cash flow statement. Done? आगे चलते हैं. Characteristics or nature of financial statement. पहला पढ़ो. Are you getting it? First feature पढ़िए. They relate to a past period, so they are historical statement. Last period में भी तो discuss किया है. जो time बीत चुका है, उसकी financial statements बनाते हैं कि जो time आने वाला है, उसकी बनाएंगे. 2021 में मैं 20 की बनाऊंगी. जब 22 आएगा तो मैं 21 की स्टेटमेंट बनाऊंगी सो इट इज ऑलवेज बीइंग प्रिपेयर्ड फॉर द पास्ट ईयर सो दैट्स व्हाई दे आर हिस्टोरिकल इन नेचर एग्रीड आगे चलो दे आर एक्सप्रेस्ड इन मनी टर्म्स एंड वैल्यू ऑफ मनी रिमेन्स स्टैटिक बिकॉज वी इग्नोर प्राइस लेवल चेंजेस तो जितने भी आपने कोई चीज खरीदी होती है या स्टॉक खरीदा होता है आप उस पर ही रिकॉर्ड करते हो स्टॉक के लिए वैसे एक फंडा हम लोग फॉलो करते हैं कॉस्ट प्राइस और मार्केट प्राइस विच एवर इज लेस But for all other assets, whatever we spend to buy that asset, on that value we record it. It means he directly or indirectly he wants to say price level changes we ignore, right? And all the financial statements are always to be prepared in our Indian currency because I am talking about Indian Public Limited Company. We will not be expressing our data in dollars and pounds. We will be preparing it in terms of Indian currency. That is what monetary unit in our nation. आगे चलते हैं. दो स्टेटमेंट्स हैं मेन बैलेंस शीट शोज फाइनेंशियल पोजीशन एंड स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल शोज प्रॉफिटेबिलिटी पोजीशन डू यू एग्री फाइनेंशियल पोजीशन इन टर्म्स ऑफ एसेट्स एंड लायबिलिटीज एंड प्रॉफिटेबिलिटी पोजीशन इन टर्म्स ऑफ प्रॉफिट और लॉस ठीक सो दोनों स्टेटमेंट्स हैं हमारे पास एक स्टेटमेंट क्या शो करती है फाइनेंशियल पोजीशन वो कौन शो करेगी बैलेंस शीट तभी इसे पोजीशन स्टेटमेंट कहते हैं बिकॉज इट शोज वॉट
financial position in terms of assets and liabilities, and statement of P&L shows profitability position in terms of profit or loss earned or suffered by a concern. Now he is picking the first statement, financial statement, that is balance sheet. Balance sheet ke kuch features hain, aapke sare features jaane pehchane hain, kuch bhi naya nahi hai, because in this class we are just changing the format, meaning remains same. और थोड़ा सा कंटेंट चेंज है, जब मैं सोल प्रोप्राइटर की बैलेंस शीट की बात करती थी तो वहां पे कैपिटल और ड्रॉइंग्स आती थी, यहाँ पे क्या आएगा, शेयर कैपिटल आएगी, क्योंकि यहाँ पे डायरेक्टर्स का अपना पैसा नहीं है, लोगों से बोरो किया हुआ पैसा. और फर्दर शेयर कैपिटल ही विल बी डिवाइडिंग इनटू टू पार्ट्स, दैट इज इक्विटी एंड प्रेफरेंस, देन ही विल बी टॉकिंग अबाउट डिबेंचर्स. यहाँ पे कहीं पे ड्रॉइंग्स हम बैलेंस शीट में शो नहीं करते, ठीक है, बिकॉज ओनर ड्रॉइंग करता है, यहाँ पे तो शेयर होल्डर्स का पैसा लगा है तो उनको ड्रॉइंग की परमिशन नहीं है. सो दिस इज गोइंग टू बी चेंज हियर, एंड the format of the balance sheet is also going to be drastically changed in this class, because we will be preparing in a vertical format. Pehla feature padho balance sheet ka, read first feature, it shows which position, abhi discuss kiya financial position, at a ek word mein bolti hu for a specific time period, ek word mein bolti hu at a specific period of time, dono mein difference hai, for a specific period of time means pure saal ka, और एट अ स्पेसिफिक पीरियड ऑफ टाइम, या टाइम पीरियड मींस एक पर्टिकुलर डेट और डे. 31 मार्च को अगर मेरे अकाउंट्स क्लोज हो रहे हैं तो वो एसेट्स आपके 31 मार्च को हैं ऑन अ पर्टिकुलर डेट. तो बैलेंस शीट के साथ हम हमेशा वर्ड लगाएंगे एज एट, स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल के साथ हम हमेशा वर्ड लगाएंगे फॉर द ईयर एंडिंग. वो पूरे साल का रिकॉर्ड है, पूरे साल जितनी इनकम्स और एक्सपेंसेस हुए, ये एक पर्टिकुलर डेट को है, एक पर्टिकुलर डे को है, और वो भी एक पर्टिकुलर टाइम पे है. अगर शाम को 5:30 आपका ऑफिस बंद होता है तो 5:30 आपकी एसेट्स और लाइबिलिटीज का 31 मार्च को जो स्टेटस था, दे शो इट. सो दैट्स व्हाई वी ऑलवेज यूज अ वर्ड एट, एट अ पर्टिकुलर टाइम पीरियड ऑफ टाइम और पॉइंट ऑफ टाइम. द टू पार्ट्स ऑफ द बैलेंस शीट शुड ऑलवेज मैच. एसेट्स का टोटल हमेशा किसके साथ होना चाहिए मैच, लाइबिलिटी के साथ. और लाइबिलिटी साइड पे क्या आता है भाई, अकाउंटिंग इक्वेशन याद करना. अकाउंटिंग इक्वेशन में क्या लिखा करते थे, एसेट इज इक्वल टू एल प्लस सी. कंटिन्यूअसली यू पीपल आर टॉकिंग एंड आई एम इग्नोरिंग बिकॉज आई एम रिकॉर्डिंग, बट यू पीपल फोर्स मी टू इंटरप्ट इन बिटवीन, एंड एवरीवन नोस हाउ आई एम कवरिंग माय सिलेबस. आई एम यूजिंग अदर सब्जेक्ट्स पीरियड टू कवर योर सिलेबस, एंड आई फॉर दैट आई रिक्वायर योर कोऑपरेशन, बिकॉज अल्टीमेटली आई एम टीचिंग यू. इफ यू आर नॉट रेडी टू लिसन, व्हाई यू आर सिटिंग इन द क्लास? Why don't you leave the class? उस दिन भी मैम प्रिंसिपल ये कह के गए थे, पास होना इज 33%, दैट इज नॉट अ डिफिकल्ट जॉब फॉर यू. अल्टीमेटली आपके रिपोर्ट कार्ड पे नंबर लगने हैं, ठीक है, 6-7 महीनों के बाद आप लोग यू विल लीव द स्कूल एंड रिपोर्ट कार्ड विल बी योर ओन प्रॉपर्टी. Why should we bother? But even then we are taking pain. We are putting our best, but you are not ready to listen to us. Why? So will you agree with that? Asset is equal to liability plus capital. को यहाँ पे किसके साथ replace करेंगे? Shareholder funds के साथ. Because shareholder funds comprises your share capital and reserve and surplus. So he made that equation here. It is prepared by taking balances of assets, liabilities and shareholder funds as on the date when it is prepared. On a particular date, आम तौर पे financial year companies follow करती हैं, और कोई criteria है नहीं. No public limited company can follow nowadays calendar year. Every public limited company is supposed to follow the financial year. It means that they are preparing it on 31st March. So 31st March ko aapki assets, liabilities aur shareholder funds ka jo balance tha, wo us balance sheet mein likhna hai. The accounts in the balance sheet may have an opening balance transactions during the year. Yes, for the first time you will find ki company ki balance sheet mein kuch cheezon ka opening balance ho sakta hai. Like machinery. अगर ड्यूरिंग द ईयर आपने मशीनरी खरीदी है तो यू विल ऐड परचेसेस, और इस सब के बारे में आप नोट्स टू अकाउंट्स में डिटेल लिखेंगे. देन यू विल चार्ज द डेप्रिसिएशन. तो दो मशीनों के ऊपर डेप्रिसिएशन लगेगी, वन ऑन द ओपनिंग बैलेंस एंड अदर परचेस ड्यूरिंग द ईयर. सो हाउ द डाटा इज टू बी प्रेजेंटेड, अगेन वी विल लर्न व्हेन वी विल बी डिस्कसिंग अबाउट इट्स फॉर्मेट. लेट्स सी नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ स्टेटमेंट ऑफ पी एंड एल. पढ़ो, ये भी एज एट है कि फॉर अ पीरियड है. देखो वर्डिंग, इट शोज द फाइनेंशियल परफॉर्मेंस. दोनों टर्मिनोलॉजी में डिफरेंस पता है आपको, वन इज फाइनेंशियल पोजीशन एंड अदर इज फाइनेंशियल परफॉर्मेंस. फाइनेंशियल परफॉर्मेंस इन टर्म्स ऑफ प्रॉफिट और लॉस,
financial position in terms of assets and liabilities. So this statement we are going to prepare to judge the financial performance of a company, that is revenue earned. What is the meaning of revenue earned? Revenue from operation क्या है? Sale, ठीक है ना? तो revenue earned का मतलब है sale plus other income. उस साल में आपके बाकी incomes क्या थी, आपके खर्चे क्या थे, आपके कितने losses हुए, आपको profit हुआ के loss हुआ, और word क्या लिखा? Not as at for the period. Because statement of P&L is having the data for the whole year. पूरे साल जो कुछ हुआ है उसके डाटा को ये क्या करता है? Represent करता है. Again, it is prepared for the past period because the time period has gone. For that period, we are preparing it. So it is for an accounting period. For an accounting period means for an accounting year. आम तौर पे ही एक साल का डाटा represent करता है. मेरे को सीधा balance sheet की format पे आना है. बाकी जो content है, we will discuss at the last of this chapter. Nature वगैरह ऐसे important नहीं है, but even then we will read. सीधा format पे आते हैं. Page number 1.6. Format of balance sheet. Everybody will pay attention here. As per schedule 3 of Companies Act 2013, balance sheet ka format hai. Upar likha na part 1 of schedule 3 of Companies Act 2013. Theek hai, part 3 roman mein likhna aapko of balance sheet. इसकी प्रेपरेशन सिलेबस में नहीं है, बट यू शुड हैव एन आइडिया अबाउट इट. पर्टिकुलर्स फर्स्ट कॉलम ब्रॉडर है ना, यहां पे आपने अपने अकाउंट्स के नाम लिखने हैं. उसके बाद ये कॉलम होगा नोट नंबर का. किसी भी आइटम की डिटेल लिखनी है तो यहाँ पे नोट नंबर डालिए, उतने नोट नंबर पे उस आइटम के नीचे डिटेल लिखी जाएगी नोट टू अकाउंट्स में, राइट. देन फिगर्स ऑफ करंट ईयर, फिगर्स ऑफ प्रीवियस ईयर. कंपैरेटिव फॉर्म में बैलेंस शीट बनती है भाई आजकल. आपने सिर्फ करंट ईयर का डाटा नहीं लिखना, आपने साइमल्टेनियसली उसके साथ कंपैरिजन करना है प्रीवियस ईयर का. सो दैट्स व्हाई वी कॉल इट कंपैरेटिव बैलेंस शीट. एवरी इज बीइंग डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स. वन पार्ट इज इक्विटी एंड लायबिलिटी एंड पार्ट टू इज एसेट. पहले मैं इक्विटी एंड लायबिलिटी का सब कुछ डिस्कस करूंगी, फिर हम एसेट पे आएंगे, ठीक है. सो पार्ट वन फिर से रोमन में ऐसे लिखना है आपको. पार्ट वन टॉप हेडिंग बोल्ड करके लिखते हैं इक्विटी एंड लाइबिलिटीज, लाइबिलिटीज प्लूरल, ठीक. सो लेट्स बिगिन विद द फर्स्ट पॉइंट. यहां पे शेयर होल्डर्स फंड, शेयर होल्डर्स फंड, दिस इज द मेन हेड, दिस इज द मेन फर्स्ट हेड. अब मेरे को इसके नीचे सब हेड की बात करनी है, दैट इज ए, जो आप शेयर कैपिटल के चैप्टर में कर चुके हो, शेयर कैपिटल. इसके बारे में जो भी डिटेल लिखना है वो नोट नंबर वन में लिखेंगे, बिकॉज इट कंप्राइजेस योर ऑथोराइज्ड कैपिटल, इट कंप्राइजेस योर इश्यूड कैपिटल, देन सब्सक्राइब फुली पेड एंड सब्सक्राइब नॉट फुली पेड. यहाँ पे भी इसने तीन चार एग्जांपल्स उसकी दी हैं, बट आई विल नॉट रेफर दैट एग्जांपल्स बिकॉज दैट वी हैव डिस्कस ऑलरेडी इन आवर शेयर कैपिटल चैप्टर. इज इट फाइन? शेयर कैपिटल. देन सेकेंड वी हैव रिजर्व एंड सरप्लस सब हेड. इसके बारे में सारा पढ़ेंगे भाई, बिकॉज ही हैज गिवन मी अ बिग लिस्ट. What are the reserves? What are their names? And what is the meaning of surplus here? P&L का positive balance है तो plus होगा, P&L का negative balance है तो minus होगा, और small bracket में लिखेंगे. So it comprises two terms: reserve, which is being kept out of profit, and surplus means profit or loss. It can be positive, it can be negative. Then third we have, उसकी explanation हमारे syllabus में नहीं है. For your knowledge, I am repeating and I am explaining its meaning. That is मनी रिसीव्ड अगेंस्ट शेयर वॉरंट. बैलेंस शीट बनाने की डेट आ गई, कुछ बंदों ने हमें अप्लाई किया, हमने उन्हें ये भी बोला कि आपको अलॉट कर दिए जाएंगे, लेकिन नाउ वी आर बिजी इन प्रिपरेशन ऑफ आवर बैलेंस शीट, सो वी विल अलॉट यू विद इन 15 डेज आफ्टर बैलेंस शीट. यू प्रोमिस्ड, वेन एवर यू आर प्रोमिसिंग समवन टू गिव द शेयर्स, यू इशू शेयर वॉरंट्स इन फेवर ऑफ देम. यहाँ पे शेयर वॉरंट, वॉरंट का मतलब पुलिस वाला वॉरंट नहीं है, वॉरंट इज अ डॉक्यूमेंट ऑफ प्रोमिस. Company is promising to allot the shares, but still it has not allotted. So, उसके against जो पैसा मिल चुका हुआ है application की form में, that you need to show on the liability part, क्योंकि you are liable to issue the shares to them. Its explanation is not the part of our syllabus. लेकिन he can ask third number पे क्या लिखा जाता है?
money received against share warrants. I am repeating. Number one is shareholder funds. उसके तीन सब हेड हैं. तीन सब हेड में सबसे पहले शेयर कैपिटल, सेकेंड नंबर पे रिजर्व एंड सरप्लस. सी पार्ट इज नॉट बेसिकली बीइंग आस्क्ड इन द पेपर, बट ही कैन आस्क आफ्टर रिजर्व एंड सरप्लस. क्या आता है? दैट इज मनी रिसीव्ड अगेंस्ट शेयर वॉरंट, राइट. अब शेयर कैपिटल की सारी डिटेल आपको पता है. शेयर कैपिटल, ऑथोराइज कैपिटल, यू नो, टर्न द पेजेस विद मी. ऑथोराइज कैपिटल, नॉमिनल कैपिटल और रजिस्टर्ड कैपिटल ऑलरेडी डिस्कस इन अ शेयर कैपिटल चैप्टर. Intentionally, I started with that chapter ताकि यहाँ पे मेरे को आसानी हो. Issued capital done, subscribed capital done. उसकी दोनों parts पता हैं आपको. Subscribed and fully paid up and subscribed not fully paid. Everything we have done with, right? उसके बाद उसने examples हमें बताई हैं. Cause in arrear minus करना है. Share forfeited add करना है. जब shares हम लोग forfeit करते हैं और reissue कर देते हैं, जो उसका balance बचता है वो forfeiture में add हो जाता है. Already we have discussed all those examples in detail. In that chapter, right? So share capital हमारा ऐसे ही हो जाना है यहाँ से. Paid up capital आपको पता है, called up capital आपको पता है, calls in arrear आपको पता है, calls in advance आपको पता है. सीधा पेज नंबर 1.12 पे आओ. Reserve and surplus का मीनिंग पढ़ो. देखो समझ आता है आपको? What do you mean by reserve and surplus? He will ask in the paper. क्वेश्चन सुनना जरा. वेयर विल यू शो सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व इन कंपनीज बैलेंस शीट? नेम इट्स मेन हेड एंड सब हेड. मेन हेड इज शेयर कैपिटल और शेयर होल्डर फंड्स. शेयर होल्डर फंड्स मेन हेड इज शेयर होल्डर फंड्स एंड सब हेड इज रिजर्व एंड सरप्लस. एम आई राइट? इस तरह से क्वेश्चन पूछेगा. वेयर विल यू शो कैपिटल रिजर्व इन कंपनीज बैलेंस शीट? अगेन द आंसर इज सेम. मेन हेड इज shareholder funds and subhead is reserve and surplus. So how many reserves are there? You should be familiar about their name. आपको उन सबके नाम पता होना चाहिए. Here is a list of that type of reserves. पढ़ो ची नाम. Page number 1.13 पे. Capital reserve, CRR. एक-एक लाइन में meaning बता देती हूँ. Capital redemption reserve है ये. This reserve is being maintained by the company to redeem the preference shares or debentures. डिबेंचर्स को रिडीम करने के लिए डीआरआर बनता है, डिबेंचर रिडेम्पशन रिजर्व. पैसा साइड पे जोड़ के रखा जाता है. और प्रेफरेंस शेयर कैपिटल को रिडीम करने के लिए सीआरआर बनता है, कैपिटल रिडेम्पशन रिजर्व. इट्स मीनिंग इज नॉट द पार्ट ऑफ आवर सिलेबस. दैट आई एम टेलिंग यू फॉर योर नॉलेज. ठीक है, आपको सिर्फ नाम याद रखने हैं. देन डीआरआर मैंने बता दिया. एसपीआर आपको ऑलरेडी पता है. दैट इज ऑल्सो अ सॉर्ट ऑफ रिजर्व. रीवैल्यूएशन रिजर्व. समटाइम्स द कंपनीज ऑल्सो रीवैल्यू इट्स एसेट्स एंड लायबिलिटीज. उसके प्रॉफिट और लॉस से बचने के लिए या उसे फेस करने के लिए आप रीवैल्यूएशन रिजर्व भी बना के रखते हो. सो दिस आल्सो फॉल्स अंडर दिस कैटेगरी. अगले का नाम सिर्फ आपको याद रखना है. शेयर्स ऑप्शन आउटस्टैंडिंग अकाउंट सिर्फ क्रैम करना है. इसके अलावा कहता है और भी रिजर्व्स के नाम हो सकते हैं. दैट ही विल स्पेसिफाई इन द क्वेश्चन एंड अकॉर्डिंगली यू विल पुट और यू विल आंसर इट कि इट इज टू बी शोन अंडर द सब हेड रिजर्व एंड सरप्लस एंड द मेन हेड इज शेयर होल्डर फंड्स. डन. उसके बाद अगले का मीनिंग हमारे सिलेबस में नहीं है. आप अपनी क्यूरियोसिटी को रिमूव कर सकते हैं बाय रीडिंग दैट फुल बॉक्स. उस बॉक्स में सब कुछ आपको डिफाइन किया है. मैं बार बार बोल रही हूँ इसका मीनिंग सिलेबस में नहीं है. सिर्फ आइडेंटिफिकेशन है सिलेबस में. आइडेंटिफाई करना है आपने आइटम्स को और बताना है कौन सा हेड होगा, कौन सा सब हेड होगा. मैचिंग की फॉर्म में इस चैप्टर में से क्वेश्चन बनता है. डन. आगे चलते हैं. यस, पेज नंबर 1.16. मैंने क्या बताया अभी? रिजर्व एंड सरप्लस के बाद क्या है? मनी रिसीव्ड अगेंस्ट शेयर वॉरंट्स. देखो मीनिंग क्या लिखा, पढ़ो. जो मैंने बताया वही लिखा. मनी रिसीव्ड, ओके, 1.16 पे मनी रिसीव्ड अगेंस्ट शेयर वॉरंट्स. थर्ड इज, आई एम राइटिंग इट हियर, मनी रिसीव्ड. यू आर सपोज टू रीड एवरीवन. रिसीव्ड अगेंस्ट शेयर वॉरंट्स. हैव यू रेड इट? पढ़ लिया? हु विल एक्सप्लेन इट? अभी मैं बता के हटी हूं. इतनी नॉलेज होनी चाहिए टर्म्स की. मनी रिसीव्ड अगेंस्ट शेयर वॉरंट्स इज टू बी शोन अंडर द मेन हेड. इसका कोई सब हेड नहीं है सच.
और कौन से पार्ट में है? इक्विटी एंड लाइबिलिटी पार्ट में है। पढ़ो जी क्या लिखा। शेयर वारंट्स गिव द होल्डर टू गेट द इक्विटी शेयर। मैंने भी यही बोला, कंपनी प्रॉमिस करती है कि आपको हमारी कंपनी के शेयर मिल जाएंगे, पर अभी हमारे पास टाइम नहीं है इशू करने का, बिकॉज द क्लोजिंग डेट कम्स नियर। कंपनी को अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स क्लोज करने हैं, तो कंपनी प्रॉमिस करती है 15-20 दिनों में आपको शेयर्स मिल जाएंगे। जब तक शेयर नहीं इशू किए जाते उसको शेयर कैपिटल तो नहीं कह सकते ना, उसे क्या बोलेंगे? मनी रिसीव्ड अगेंस्ट शेयर वारंट। हम प्रॉमिस का एक डॉक्यूमेंट उन्हें इशू कर देते हैं, उस प्रॉमिस के डॉक्यूमेंट को शेयर वारंट कहते हैं। इज इट फाइन? अब ये फर्स्ट हेड डन, शेयर होल्डर फंड वॉज आर फर्स्ट हेड अंडर इक्विटी एंड लाइबिलिटी। सेकेंड हेड इज अगेन अ कॉम्प्लिकेटेड टर्म। सेकेंड हेड ही कैन आस्क, सेकेंड हेड का नाम बोलो। शेयर एप्लीकेशन मनी, ये भी मिलता जुलता है लेकिन इसमें डिफरेंस क्या है? शेयर वी विल कंटिन्यू टुमारो।